हेलो दोस्तों, मैं हूँ परी। आज हम लोग बहुत दूर कहीं जा रहे थे जहाँ पर हमने सुना था कि वहाँ मेला लगा है। तो दादी माँ ने कहा था तुम लोग जाओ। और ये देखिए मैं और सारी हम लोग बहनें जा रहे थे। कोटू जा रहा था, वहाँ पर मेला लगा था और घर के बहुत सारे सामान बिक रहे थे। तो लेकिन जाते जाते रास्ते में हमें पता चला कि यहाँ का पुल टूटा हुआ है। ये देखिए कोटू तो बेचारा गाड़ी से ही उतर कर बैठ गया है और यहाँ पर बहुत पुलिस की गाड़ी आई हुई है और ये लोग पता करना चाह रहे हैं कि क्या हुआ है और पुल कैसे बनेगा। शायद पता नहीं हम लोग जा पाएंगे या नहीं। चलिए पता करते हैं, पुलिस वाले अंकल से पूछते हैं कि यहाँ पर रास्ता कब बनेगा या फिर हम लोग वापस लौट जाएंगे। और ये देखिए कैसे रास्ता टूटा है, पहले ये दिखा देती हूँ। ये देखिए यहाँ से ये रास्ता था और यहाँ से जाने के बाद ये ऊपर से एक पुल था जो कि टूट चुका। और ये देखिए यहाँ से जाने के बाद सीधे आदमी खाई में ही गिर जाएगा। तो इसीलिए हम रुके हुए हैं नीचे और हमारे साथ साथ बहुत सारी गाड़ियाँ रुकी हुई हैं। और अब चलिए पुलिस वाले अंकल से पूछते हैं कि ये कब बनेगा। तो पुलिस वाले ने बताया कि अरे ये वाला कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, ये ऐसा काम तो हम लोग रोज़ ही करते हैं। इसे हम आधे घंटे में बनाकर और कंप्लीट कर देंगे। हमने रेडीमेड पुल मंगवा लिया है और इसे जोड़ देंगे और ये देखिए तुरंत आधे घंटे में हम आपके लिए रास्ता तैयार कर देंगे। और ये देखिए सही में रेडीमेड पुल आ चुका है और यहाँ से ये एक रास्ता बन चुका है। ऊपर खाई के ऊपर एक रास्ता बन गया और यहाँ से नीचे जाने का एक रास्ता तैयार हो रहा है। ये देखिए इस तरह से। और अगर ये बन जाएगा तो हम लोग उस मेले में जा पाएंगे जहाँ दादी माँ ने कहा था। और ये देखिए शायद ये पुल हाँ बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है ये पुल। और अब देखते हैं कब इसके ऊपर गाड़ियाँ चलेंगी। सबसे पहले पुलिस अपनी गाड़ी को टेस्ट कर रही है कि ये पुल कैसा है। और ये देखिए उस पुलिस की गाड़ी बहुत अच्छे से चल रही है और बहुत ही आराम से, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुई। और ये देखिए पुलिस की गाड़ी उतर गई। ये देखिए हम लोगों ने सबसे पहले अपनी गाड़ी को इस पर चला लिया है और अब आप लोग आराम से पुल पार कर सकते हैं, इसमें कोई डर की बात नहीं है। अरे वाह, पुलिस वाले अंकल ने तो सब कुछ ठीक कर दिया। अब हम लोग मेला जा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कौन सी गाड़ी जाती है। और हम लोग सारी बहनें, मैं, कोटू, सब लोग हम लोग गाड़ी में बैठकर इंतज़ार कर रहे हैं पुल पार करने का। और ये देखिए हम लोगों ने पुल पार करने के लिए आधा पुल पार कर लिया है। और ये देखिए यहाँ से ढलाई है, ढलान पर हम लोग चल रहे हैं, जो बहुत मज़ा आ रहा है हम लोगों को। और ये देखिए पुलिस की गाड़ी आगे लगी हुई थी और हमारी बहनें उतर गई हैं और कोटू भी उतर चुका है। और ये दो बहनें और पीछे रह गई हैं, पिंकी और ब्लू। ये दोनों भी दूसरी गाड़ी से आ रही हैं। ये देखिए ये भी गाड़ी अब उतरने वाली है और यहाँ से उतरने में तो बहुत ही मज़ा आ रहा है। बिल्कुल स्लाइड शो लग रहा है, जैसे हम लोग स्लाइड करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। और ये देखिए जितनी भी गाड़ियाँ यहाँ लगी हुई थी, रुकी हुई थी, वो सब लाइन में लग चुकी हैं और सारी गाड़ियाँ अब नीचे उतरने वाली हैं। ये देखिए इधर से सब पुल पार करके, ये देखिए काफ़ी स्पीड में है ये गाड़ी तो। और ये देखिए ये है जेसीबी। ये तो खुद में बहुत भारी गाड़ी होती है, कहीं पुल तोड़ ना दे। अरे देखते हैं, नहीं बिल्कुल भी नहीं टूटी पुल यानी कि बहुत मजबूत बना है। और ये देखिए ये हमारी जेसीबी भी वाह कितने अच्छे से स्लाइड करके नीचे चली गई। एक और जेसीबी आ गई, बड़ी वाली जेसीबी। और ये देखिए ये भी चल रही है और यहाँ से अब ये भी स्लाइड करने वाली है। और ये देखिए ये भी स्लाइड कर गई। अरे ये काफ़ी भारी है इसीलिए रुक गई थी। और ये देखिए एक कार, बहुत ही लग्जरियस कार है, ये धीरे धीरे आ रही है। और ये देखिए ये भी अब स्लाइड करके रास्ते पर जाने वाली है। और ये देखिए ये स्लाइड करने वाली है और वाह नीचे उतर के बिल्कुल राइट टर्न ले लिया उसने। और ये देखिए ये है फौजी गाड़ी और ये तो काफ़ी भारी होता है, कहीं पुल टूट ना जाए। देखते हैं, नहीं बिल्कुल भी पुल नहीं टूटा। और ये देखिए ये भी स्लाइड करने वाली है और कितने अच्छे से ये स्लाइड कर गई है और ये भी नीचे उतर गई। और ये रहा एक जीप जो कि धीरे धीरे आ रहा है और देखते हैं ये कैसे स्लाइड करता है। ये देखिए
यहाँ से इसे अब स्लाइड करना है और देखते हैं कहीं ये गिर ना जाए। बिल्कुल भी नहीं, ये भी आके इसने भी राइट टर्न ले लिया। और ये देखिए हम लोग सब लोग नीचे आ गए हैं दूसरी तरफ और हम लोग मेला जा रहे हैं। क्यों कोटू, तुम्हें कैसा लगा बताओ? अरे यही लोग बोल रही हैं कि अरे पहले चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा तभी तो बताएंगे। बिल्कुल, इसीलिए तो मैंने बोल रहा था पहले चैनल सब्सक्राइब करो तभी तो बताऊंगा कि बहुत मज़ा आया, बिल्कुल थ्रिलिंग था, थ्रिलिंग। फिर अगली स्टोरी में मिलेंगे, बाय बाय। हाँ बाय बाय, फिर अगली स्टोरी में मिलेंगे और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय बाय।